चलो बनाते हैं झटपट पानी पूरी। सबसे पहले सूजी, थोड़ा मैदा, नमक और पानी से सख्त आटा गूंथो। छोटी पूरियां बेलो और कुरकुरी फ्राई करो। अब आलू, उबले चने, नमक, लाल मिर्च, चाट मसाला और नींबू रस डालकर भरावन तैयार। तीखा पानी, पुदीना, धनिया, हरी मिर्च, नींबू, इमली, काला नमक और भुना जीरा मिक्सी में ब्लेंड करो। पूरी में आलू भरो, पानी डालो और बस मुंह में फटाके। ऐसी और झटपट रेसिपी के लिए लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।